क्या कोई जानवर इतना दिमाग हो सकता है कि उस पर पेड़ उग जाए? दोस्तों, स्लोथ वो जानवर है जो एक दिन में बस 4 से 5 घंटा चलता है। लेकिन रुकिए, ये चलते ही क्यों है? क्योंकि इन्हें हर हफ्ते सिर्फ एक बार टॉयलेट में जाना होता है। क्या आपको पता है ये इतना दिमाग चलते हैं कि इनके शरीर पर काय उगने लगता है, और ये काय सिर्फ इनको चिपाती नहीं बल्कि इनके लिए खाना भी बन जाता है। इतना ही नहीं, स्लोथ का खाना पचाने में 2 घंटे नहीं, 2 दिन नहीं, पूरे 14 दिन लगता है। अब सोचिए, एक जानवर जो पेड़ों से गिरने में भी सबसे तेज है और फिर भी आलसी कहलाता है। क्या आप इसे हारना चाहेंगे?